शाम के हल्के बादलों के बीच सूरज अपनी आखिरी किरणें धरती पर बिखेर रहा था। हवा में हल्की ठंडक थी और समंदर की लहरें किनारों से टकराकर एक मीठी धुन गुनगुना रही थीं। मुंबई के इस खूबसूरत बीच पर आर्यन और सिया एक दूसरे का हाथ थामे खामोशी से बैठे हुए थे। आसमान में बिखरे नारंगी और गुलाबी रंगों की छटा उनके चेहरों पर एक अनोखी चमक ला रही थी। आर्यन की आंखें सिया के चेहरे पर टिकी थीं। उसके बाल हल्की हवा में उड़ रहे थे और उसकी आंखों की गहराई में एक अनकही बात छिपी थी। सिया ने आर्यन की तरफ देखा और हल्की मुस्कान के साथ कहा, क्या देख रहे हो ऐसे? आर्यन ने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, तुम्हें, बस तुम्हें। जितनी बार तुम्हें देखता हूँ उतनी बार तुम्हारे प्यार में और गहराई से डूब जाता हूँ। सिया ने धीरे से उसकी हथेलियां थामी और कहा, कभी कभी डर लगता है कि ये लम्हा कहीं छिन न जाए। आर्यन ने उसके चेहरे को अपने हाथों में लेकर कहा, जब तक मैं हूँ तुम्हारे हर लम्हे की हिफाजत करूँगा। ये प्यार, ये लम्हा कभी खत्म नहीं होगा सिया। मैं तुमसे हर सांस में, हर धड़कन में प्यार करता हूँ। सिया की आंखों में नमी तैर गई। उसने अपनी पलकों को झपकाया और एक बूंद गाल पर लुढ़क आई। आर्यन ने प्यार से उसकी आंखों से वो आंसू अपनी उंगली से हटा दिया। तुम रो क्यों रही हो? उसने नरमी से पूछा। सिया ने गहरी सांस ली और कहा, क्योंकि तुम्हारा प्यार इतना गहरा है कि दिल भर आता है। तुमने मुझे हमेशा इस तरह संभाला है जैसे मैं तुम्हारी जिंदगी का सबसे कीमती हिस्सा हूँ। और शायद मैं सच में हूँ। आर्यन ने उसकी ठुड्डी को हल्के से ऊपर उठाया और कहा, सिया, तुम मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत सच्चाई हो। तुम्हारे बिना मैं अधूरा हूँ और अगर कभी मैं तुम्हें खो दूँ तो ये सांसें भी चलना बंद कर देंगी। सिया ने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, तुमसे दूर जाने की हिम्मत तो मैं कभी कर ही नहीं सकती। आर्यन ने मुस्कुराते हुए उसे अपने करीब खींच लिया। सिया उसकी बाहों में समा गई। समंदर की लहरें अब और भी तेज हो गई थीं। आसमान में चांद धीरे धीरे उभरने लगा था। आर्यन ने उसकी कमर पर अपनी बाहें कस लीं और उसके कानों के पास जाकर फुसफुसाया, मैं चाहता हूँ कि ये लम्हा यहीं ठहर जाए, हमेशा के लिए। तुम्हारी बाहों में इस तरह खुद को खो देना, शायद इससे खूबसूरत कुछ भी नहीं हो सकता। सिया ने अपनी आंखें बंद कर लीं और कहा, मैं हमेशा तुम्हारी बाहों में रहना चाहती हूँ। चाहे कितनी भी मुश्किलें आए, मैं तुम्हारे साथ खड़ी रहूंगी। आर्यन ने उसकी ठंडी हथेलियों को अपने गर्म हाथों में लिया और उसकी उंगलियों को चूमते हुए कहा, मैं तुमसे वादा करता हूँ सिया, मैं तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा। तुम्हारे हर दर्द को अपना बना लूंगा। जब भी तुम रोओगी मैं तुम्हारी आंखों से वो आंसू चुरा लूंगा। जब भी तुम डगमगाओगी मैं तुम्हें संभाल लूंगा। तुम मेरी जिंदगी हो, मेरी सांस हो, मेरा प्यार हो। सिया ने हल्के से उसकी आंखों को चूमा और कहा, तुमसे ज्यादा मुझसे कोई प्यार नहीं कर सकता। तुम मेरी रूह तक में बस गए हो आर्यन। मैं तुमसे कभी दूर नहीं जाऊंगी। आर्यन ने उसकी कमर पर अपनी पकड़ और मजबूत कर ली और उसके माथे पर एक गहरा किस किया। सिया ने अपनी बाहें उसकी गर्दन में डाल दी और उसकी छाती पर सिर टिका दिया। उनकी धड़कनें एक लय में चल रही थीं। समंदर की लहरें उनके प्यार की गहराई का संगीत गा रही थीं। चांदनी रात उनके ऊपर एक जादुई चादर सी बिछा रही थी। आर्यन ने सिया की ठुड्डी को ऊपर उठाया और उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, क्या मैं तुम्हें किस कर सकता हूँ? सिया ने हल्की सी शर्म के साथ अपनी आंखें झुका लीं और धीरे से कहा, तुमसे इजाजत की जरूरत कब थी? आर्यन ने उसकी आंखों को धीरे से चूमा, फिर उसके गाल पर हल्का सा स्पर्श किया और उसके होठों को अपने होठों से छू लिया। वह लम्हा जैसे ठहर सा गया था। चांद की चांदनी उनके चेहरों पर नर्म रोशनी बरसा रही थी। उनके दिलों की धड़कनें एक हो चुकी थीं। सिया ने आर्यन की छाती पर सिर टिकाते हुए कहा, ये लम्हा कभी खत्म न हो, बस यूं ही तुम्हारे करीब रहूं। आर्यन ने उसकी पीठ पर हल्की थपकी देते हुए कहा,
जब तक मैं हूँ ये लम्हा हमारे दिलों में जिंदा रहेगा। मैं तुम्हें कभी भी खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। समंदर की लहरें अब और भी तेज हो गई थीं। हवा में एक भीनी भीनी खुशबू थी जो रात की ठंडक में एक अजीब सा सुकून घोल रही थी। चांदनी रात में समंदर का पानी चांद की रोशनी को समेटे हुए ऐसा लग रहा था मानो धरती पर चांदी की चादर बिछ गई हो। आर्यन और सिया अभी भी एक दूसरे की बाहों में समाये हुए थे। उनकी सांसें एक लय में चल रही थीं। आर्यन ने सिया के गाल पर हल्की सी थपकी दी और उसके बालों को अपने हाथों से पीछे किया। सिया की आंखें अब भी बंद थीं। उसके चेहरे पर एक नर्म मुस्कान थी। आर्यन ने उसकी आंखों को चूमते हुए कहा, सिया, तुम्हारी ये मासूम सी हंसी मेरी दुनिया को रोशन कर देती है। जब तुम हंसती हो तो ऐसा लगता है जैसे मेरे अंदर हर दर्द, हर दुख कहीं गायब हो जाता है। सिया ने धीरे से आंखें खोलीं और उसकी ओर देखा। उसकी आंखों में नमी थी, लेकिन उन आंखों में एक गहराई भी थी, एक ऐसा प्यार जो सिर्फ आर्यन के लिए था। उसने आर्यन के चेहरे को अपने दोनों हाथों से थाम लिया और कहा, तुम मेरे लिए सब कुछ हो आर्यन। तुम्हारी बाहों में मैं खुद को सबसे ज्यादा महफूज महसूस करती हूँ। जब तुम मेरे पास होते हो तो ऐसा लगता है जैसे मैं दुनिया की सबसे खुशनसीब लड़की हूँ। आर्यन ने उसकी नर्म हथेलियों को चूमा और मुस्कुराते हुए बोला, तुम्हारी ये खुशकिस्मती हमेशा रहेगी सिया। मैं कभी तुम्हें खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। चाहे कितनी भी मुश्किलें आएं, मैं तुम्हारे साथ खड़ा रहूंगा। सिया ने हल्की मुस्कान के साथ उसकी आंखों में झांका और कहा, पर अगर कभी ऐसा हुआ कि किस्मत हमें अलग कर दे। आर्यन ने उसकी ठुड्डी को हल्के से ऊपर उठाया और उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, तब मैं किस्मत से लड़ जाऊंगा। तुम्हें पाने के लिए मैं हर हद पार कर दूंगा। तुम मेरी सांस हो, मेरी रूह हो। तुम्हारे बिना मैं अधूरा हूँ। सिया ने उसकी बातों को महसूस किया। उसने धीरे से अपना सिर आर्यन की छाती पर टिका दिया। उसकी धड़कनें अब आर्यन की धड़कनों से मिल रही थीं। आर्यन ने उसकी कमर को और कस लिया और कहा, सिया, एक बात कहूँ। सिया ने आंखें बंद करते हुए कहा, हाँ कहो। आर्यन ने उसके कानों के पास जाकर धीरे से कहा, मैं चाहता हूँ कि ये रात कभी खत्म न हो। हम यूं ही बैठे रहें, समंदर की लहरें हमें छूती रहें और मैं तुम्हारी बाहों में खोया रहूं। सिया ने हल्की सी मुस्कान के साथ कहा, तुम्हारी बाहों में खो जाने का एहसास ही सबसे खूबसूरत है। काश ये लम्हा सच में यहीं रुक जाए। आर्यन ने उसकी आंखों में गहराई से झांका और उसके चेहरे के करीब आकर कहा, रुक सकता है अगर हम इसे अपने दिलों में बसा लें। मैं तुमसे एक वादा करता हूँ सिया, मैं तुम्हारे हर लम्हे को ऐसे ही जीऊंगा जैसे ये आखिरी लम्हा हो। मैं तुम्हारी हर सांस को अपनी सांसों से जोड़ दूंगा। तुम्हारी हर खुशी मेरी होगी, तुम्हारा हर आंसू मेरी आंखों से बहेगा। सिया की आंखों से आंसू बह निकले। आर्यन ने प्यार से उसके गालों पर छलके हुए आंसुओं को अपनी उंगलियों से पोंछा और कहा, पागल लड़की, मैंने कहा न कि तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। जब भी तुम्हारी आंखों में आंसू देखूंगा मैं तुम्हें और भी ज्यादा प्यार करने लगूंगा। सिया ने उसकी ओर देखा और हल्की सी हंसी के साथ बोली, तो इसका मतलब है कि मुझे हर बार रोना चाहिए ताकि तुम मुझे और ज्यादा प्यार करो। आर्यन ने मुस्कुराते हुए उसकी नाक पर हल्की सी थपकी दी और कहा, नहीं, मैं चाहता हूँ कि तुम सिर्फ हंसो। तुम्हारी हंसी मेरी दुनिया को रोशन करती है। सिया ने उसकी गर्दन के चारों ओर अपनी बाहें डाल दी और उसके कानों में फुसफुसाई, तुम मेरी दुनिया हो आर्यन, मैं तुमसे कभी दूर नहीं जाऊंगी। आर्यन ने उसकी कमर को और कसते हुए कहा, और मैं तुम्हें कभी जाने नहीं दूंगा। समंदर की लहरें उनके पैरों को छू रही थीं। चांदनी रात और भी गहरी हो गई थी। चारों ओर एक जादुई सन्नाटा था। आर्यन ने सिया के चेहरे को अपने हाथों में थामा और उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, क्या मैं तुम्हें फिर से किस कर सकता हूँ? सिया ने हल्की मुस्कान के साथ कहा न, तुमसे इजाजत लेने की जरूरत नहीं है।
आर्यन ने उसकी आंखों को चूमा, फिर उसके गाल पर हल्का स्पर्श किया और धीरे से उसके होठों को अपने होठों से छू लिया। उनकी सांसें एक दूसरे में घुल गईं। चांदनी रात का जादू अब अपने शिखर पर था। आर्यन ने उसके माथे पर एक हल्का सा किस किया और कहा, सिया, तुम्हारे बिना मेरी जिंदगी अधूरी है। मैं तुम्हें कभी भी खोना नहीं चाहता। सिया ने उसकी छाती पर सिर टिकाते हुए कहा, तुमसे दूर जाने की हिम्मत तो मैं कभी कर ही नहीं सकती। तुम मेरे दिल की धड़कन हो, मेरी सांस हो। मैं तुम्हारी ही तो हूँ। आर्यन ने उसकी कमर को कसते हुए कहा, और मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ सिया। गिरने से पहले ही मैं उसे संभाल लूंगा। सिया ने उसकी बात सुनकर अपनी आंखें धीरे से खोली। उसकी पलकें अब भी भीगी हुई थीं, लेकिन उनमें अब एक सुकून था। उसने आर्यन के चेहरे को अपने हाथों में लिया और हल्की मुस्कान के साथ कहा, आर्यन, तुम्हारा प्यार मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी ताकत है। जब तुम मेरे साथ होते हो तो मुझे किसी चीज का डर नहीं लगता। मुझे पता है कि अगर कभी मैं गिरूंगी तो तुम मुझे थाम लोगे। अगर कभी मैं रोऊंगी तो तुम मेरे आंसू पोंछ दोगे। आर्यन ने उसकी आंखों में गहराई से झांकते हुए कहा, मैं सिर्फ तुम्हें थामने के लिए ही तो इस दुनिया में आया हूँ सिया। तुम्हारे बिना मैं अधूरा हूँ। तुम्हारी मुस्कान मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत तस्वीर है। जब तुम मुस्कुराती हो तो ऐसा लगता है जैसे मेरी दुनिया पूरी हो गई हो। सिया ने उसकी बाहों में खुद को और कस लिया और उसकी छाती पर सिर टिका दिया। समंदर की लहरें अब हल्की हो गई थीं, जैसे उनके प्यार के एहसास के सामने वो भी शांत हो गई हो। चांदनी रात की नरम रोशनी उनकी बाहों को और करीब ला रही थी। आर्यन ने उसकी ठुड्डी को हल्के से ऊपर उठाया और उसकी आंखों में गहराई से झांकते हुए कहा, क्या मैं तुम्हें फिर से किस कर सकता हूँ? सिया ने उसकी आंखों में झांका और हल्के से मुस्कुराई। उसकी सांसें तेज हो रही थीं। उसने धीरे से कहा, तुमसे इजाजत की जरूरत कब थी?